ये है जिडक्स ड्राई कफ सिरप। अगर आप खांसी से परेशान हैं, आपने कई सिरप पी चुके हैं, आपका खांसी आराम नहीं हुआ, तो एक बार इस सिरप का यूज़ करके अपने खांसी को ठीक कर सकते हैं। ये सिरप सूखी खांसी के लिए है, गले और फेफड़ों को आराम देता है। यह सूखी खांसी के लिए रामबाण सिरप है। इसका यूज़ सुबह, दोपहर, शाम दोनों समय पी सकते हैं। इसका एमआरपी ₹191 में आपको नज़दीकी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगी और ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी